ठीक हो? मेला एंजॉय कीती पे हो? अल्लाह दे हुक्म इंशाअल्लाह। अच्छा ए चाचा तुसा कित्थों आए वे? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है चाचा, ठीक हो? पहाड़पुर। अच्छा चाचा जी होने पहाड़पुर आए ते ए देखो तुसा ये इतना रोटी पकदी पिए ते तुम्हारे जाओ गोश्त का नहीं बनया बस बन गया। अच्छा ये रोटी पहले शुरू कर दी गोश्त बाद अच्छा चलो रोटी पका के रख देना वाला गोश्त जड़ा ना जड़ा सन सालन बने सन ते ये बात इकट्ठे सारे में देसी माहौल नाल बह के खासन एक ये चूल्हा कैसे किते बल्ला भाई ये साला अच्छा इतना वो सालन पके सन ठीक है ते तो को इना दे पैसे हां अच्छा ये चुवार देखो वेंदे पान मेले वाली साइड पे ई तो परली साइड पे पिया मेला नूरशाह दरबार दी जाते कलंदर दी जाते मेला है ये चुवार नहीं वेंदे पा असा तो को लक्की रानी यही खड़ी है अच्छा ये एक बंदा पकाना बैठे रोचा ते इंदी तो को वीडियो विजिट करने ए उस्ताद तू तो कमाल ने रोटी पकाने वाला हर के जगह पकाई पाए अच्छा हां खावणी ता पे ना रोटी माशाल्लाह चंगी पकाई पाए हैं फिट निजाम तेरा हाल पहलवान तेरा किवें हाल है सुना तू एंजॉय करांदा पे मेले को जी हां चौखारी वाला रास होईता त्राय दी हुन त्राय दी दा तुसा कोटा पूरा कीती बैठे वे जी हां ते ए अट्टा ते ए वगैरह मिसाल है हर से दो चा चा के आवे नूर शाह दा मेला दे रहने दरबार ते बड़े दे रहने अच्छा माशाल्लाह ए इथा आके कलंदर साहब दी जाते आके ते इथा आके एंजॉय करन उंदे ना ते खैरात वंडन जितने भी लोग इन्हें को आवेंदन इन्हें दे कैंप ते इन्हें दे देरे ते जरा बनाई पन ता ए उन्हें को अल्लाह वास्ते को रोटी खवा दनन ते कलंदर दी जाते ए एंजॉय करन ते ए हर बंदे को जड़ा ना जेरा बंदा इन्हें दे को लांग आवे उंदी ए इतना त्राय दियारा जितना भी ये राशन ए इज्जत करसन इन्हें दे को कोई भी सवाल ही आ गया ता को खाली ना वाले सन मगर रोटी भुनी बैठे चौड़ी को विजिट करवाने ओ तो गोश बेच ना आवे काट हमारे कोई मसला नहीं अस्सलाम वालेकुम अच्छा ये इन्हें दा ओ गोश्त बनावण वाला जिवें आदन कसाई है पिया हुए वैसे तो गुरबाणी साहब ने माशाल्लाह एक ना जिवें होंदे बे जिवें कसाई गोश्त बनन उन्हां दा जिवें एक अपना बंदा इवें नाल है गोश्त बनावण वाला वैसे ये पहलवानी करन इन्हां दा नाम है पहलवान क्या हाल है गुरबाणी साहब ठीक रहमत से ठीक है सुना ये केदा गोश्त है और त चाह बकरा दा गोश्त है वाह सही वाह कमाल है ये हुन तुसा त्राय दीवारा खई रासो खरायत कीती पे माशाल्लाह माशाल्लाह मन्ना से नूर सतलाई दा माशाल्लाह माशाल्लाह ठीक है अच्छा ये खरायत कीती पान ये अट्टा गट्टा जिवें लोग इना मनोचा अल्लाह ताला हर किंजा मनोता ते आसा पूरा करे ते कलंदर पाक दी जाते अपनी एक आस गिन के आनन ते उन्हें को जड़ा ना उन्हें दी जाते आ गए एक खरायत करन तकसीम करन असा ए खलीफे उडे सा ए अच्छा ए विदेशा अच्छा ए दरबार ते जड़े दू मुजावर उन्हां दे खलीफे कणन ए उन्हें वास्ते है स्पेशल ओ उठा पये सिरे पे ठीक है बिया अट्टा भी उन्हें पुडे सा ठीक है अच्छा हुन बिया तो को विजिट करवाने थोड़ा जिहा इवें इन्हां दे कैंप दे विच बन के ए मंजी दा महिवाल है ये मंजी दा महिवाल है अच्छा लोग इतना आके ना अपनी है अपनी मर्जी की खरीदो फरोख्त करन कहीं कोई शय गिनने हो हर शय इतना अवेलेबल होती है ये क्या किती बैठे और तो निकालना अल्लाह रे वाह सही वाह ये तो किरवा गति पे वीडियो दे थोड़ी जी आवाज ही आवे अच्छा ये दोस्तों दे पावे ये अट्टा अपना चार आवे अल्लाह दा वास्ता और दे दे गोड़ी तो अपना काम करो तो टेंशन का नहीं हाँ बस वीडियो बना अच्छा दोस्तों दे पावे देसी माहौल है लोग इतना आए वतन मेले दे उते अपने खावने पकाई पैन ते अपना रोटी का निज़ाम भी बनाई पैन कितना खूबसूरत माहौल है देसी किस्म के लोग इन पे देसी हिसाब नाल ए रोटी पकाई पान बस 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 मैं भी चल नोट सटा से छोड़ दे हां आगे बात बता दे अच्छा पता कौन है मैं तो को के पता का नहीं ना ना क्यों जरी पर वाल हां पता कौन है भाजी बनी हां हां बस बस पानी
तो इधर वेच वाली कशे चाय ना गुलामा इधर वेच वाली कशे दे हां रला सा ये विलेज बन में था ना ये विलेज बोला ओ याद है ना समझ में ही माहौल तो तो जी हाँ दोस्तों, आप इस वीडियो में अंदाज़ा लगा सकते हैं इनका कितना प्यारा सा माहौल है। ये देखें आदमी ने सालन पकाना शुरू कर दिया है और दूसरे आदमी ने रोटी पकाना शुरू कर दिया है। बाकी लोग कैंप में इंतज़ार कर रहे हैं। इस बंदे को देखें, ये सबको समझा रहा है। तो आप इनका माहौल चेक करें। ये नूर शाह तलई मेले पर आए हुए हैं, तो इनका आप माहौल चेक कर सकते हैं। देसी हिसाब के ये लोग हैं, अपने खाने पीने का सामान साथ लाते हैं और यहाँ आकर 3 दिन 4 दिन यहाँ पर जो है ना क़याम करते हैं, यहाँ पर सोते रहते हैं इस कैंप में। तो ये इनका जो प्यार खलूस मोहब्बत है इनकी आप चेक करें। ये इनकी जो ज़बान है सराइकी ज़बान है, ये सराइकी ज़बान के लोग हैं। आप वीडियो में देखें कितनी प्यारे सी रोटियां पका रहे हैं, कितने प्यारे माहौल में रह रहे हैं। इनका आप इखलाक चेक करें।